गुड मॉर्निंग गाइस। सुबह का समय है तो मेरे हाथ में बाइक की चाबी है। तो गाइस हमारा मन कर रहा है सुबह सुबह बाइक चलाने का। तो अब हम जा रहे हैं बाइक चलाने के लिए। तो गाइस अभी मैं बाइक लेकर निकल चुका हूँ। मैं अपने यहाँ के खाली रोड पे आया हूँ। ये हमारे धनास का एक ही ऐसा रोड है, सबसे लंबा चौड़ा है। आप देख सकते हो, इधर जल्दी से कोई आता जाता नहीं है और ये हमेशा खाली रहता है। और इधर बाइक चलाने का अलग ही मज़ा आता है। आज का मौसम भी काफ़ी अच्छा, आप देख सकते हो। सुबह सुबह मज़ा आ गया।